myself, Varsha Jauria, Assistant Professor of Modern Institute of Pharmaceutical Science, Indore. Today, we will discuss about Beer Strain Theory, which is the part of our first fifth unit, Cycloalkenes Derivatives. So, first, what is Beer Strain Theory? Why Beer gives this theory? So, Beer's theory is based upon some assumptions that are helpful to understand instability of cycloalkane ring systems. All ring systems are planar. Deviation from normal tetrahedral angles results into instable cycloalkenes. The large ring systems involve negative strain, hence do not exist. The bond angles in cycloalkenes and higher cycloalkenes, cycloheptane, cyclooctane, cyclononine, etc. are not larger than 109.5 degree. Because the carbon rings of those compounds are not planar. So, we are discussing about Beer strain theory. So, what is Beer strain theory and why Beer gives this theory? So, Beer strain theory is given by Adolf Beer in 1885 because to determine the stability of any cycloalkane ring, he said that the normal tetrahedral angle is 109.5 degree. So, if any deviation from this specific tetrahedral angle, we get instability and in cycloalkenes derivatives. So, this theory is basically for the cycloalkenes, which are alkanes, alkanes compounds are arranged in cyclic structure. So, this theory is given for cycloalkenes and for determination of cycloalkenes derivatives. And Beer said that normal tetrahedral is 109.5 degree. If any deviation from specific bond angle in any cycloalkenes causes instability in compounds, in cycloalkenes. And larger ring system involve negative strain. So, this theory doesn't exist for larger ring, larger cycloalkene system. For example, cyclononin, cyclooctane, cycloheptane. This theory is not applicable for all these all types of cycloalkene. Only this theory is applicable for small cycloalkenes. For example, cyclopropane, cyclobutane, pentane, where the geometry is planar, planar and tetrahedral geometry. Bond angles is 109.5 degree specific. For example, Adolf Beer 1885 proposed the theory to explain the relative stability of the first few cycloalkenes on the fact that normal angle between any pair of bonds carbon atom is 109.28. 109.5 tetrahedral geometry. Here the structure is methane CH4, which the carbon and two hydrogen is interconnect with central atom carbon, and the bond angle between carbon hydrogen is 109.5 degree, because tetrahedral geometry of methane. Beer postulated that any deviation from bond angle from the normal tetrahedral value would impose a condition of internal strain of the ring. Agar normal tetrahedral angle se koi deviation aata hai ya usse kam angle ya zyada angle, us value se agar value deviate hoti hai kisi bhi angle ki, to wo kyun hoti hai? Unke andar ki internal strain mein change aane ke karan unka bond angle change hona, usko hum bolte hain deviation. Aur us internal strain ko change kyun hoti hai? Bhi carbon carbon ke beech ki distance ke ke karan change aati hai uski internal strain. इंटरनल स्ट्रेन में चेंज आने को हम बोलते हैं एंगल स्ट्रेन, क्योंकि उनकी इंटरनल स्ट्रेन कार्बन कार्बन के बीच की डिस्टेंस में चेंज आने के कारण उसके एंगल में चेंज आ रहा है, या उसके नॉर्मल स्पेसिफिक एंगल से वो डेविएट हो रहा है. सो व्हिच डिटरमाइन द स्टेबिलिटी ऑफ रिंग. Beer proposed that optimum overlap of atomic orbital is achieved for bond angle 109.5 for carbon atom in a molecule. If sp3 hybridized, orbital overlap is maximum. In short, ideal bond angle for alkane compounds that produces maximum bond length for stable molecule.
So here's a diagram of cyclopropane, cyclopropane, propane, cyclopropane, maximum overlap occurs in propane. So cyclopropane का जो स्ट्रक्चर होगा वो ट्रायंगल शेप का होगा और जो इसका एंगल होगा 60 डिग्री का होगा. बट हम बोलते हैं कि नॉर्मल जो टेट्राहाइड्रल जिनकी ज्योमेट्री होती है उनका नॉर्मल बॉन्ड एंगल 109.5 डिग्री हो रहा है. बट डेविएशन कितना हो रहा है यहाँ पे हम इस तरह से निकाल लेंगे. फॉर एग्जाम्पल द स्ट्रक्चर ऑफ साइक्लोप्रोपेन, साइक्लोब्यूटेन, साइक्लोपेंटेन कंपाउंड. साइक्लोप्रोपेन का बॉन्ड एंगल होता है 60 डिग्री. डेविएशन अगर हमको निकालना है तो स्पेसिफिक में से माइनस कर देंगे जो इंटरनल स्ट्रेन या इंटरनल एंगल जो है 60 डिग्री, तो हमारा डेविएशन निकल जाएगा. अगर एंगुलर स्ट्रेन को हमको निकालना है तो 109.5 डिग्री माइनस 60 अपॉन में 2, तो 49.5 क्या आ जाएगी उसकी एंगुलर स्ट्रेन. अगर हमको डेविएशन निकालना है तो टेट्राहाइड्रल जो एंगल है, जो स्पेसिफिक एंगल है, उसमें से हमको जो साइक्लोएल्केन्स डेरिवेटिव उसकी इंटरनल स्ट्रेन जो उसका एंगल है उसको माइनस कर देंगे तो डेविएशन निकल जाएगा. अपॉन में 2 करेंगे तो उसकी एंगुलर स्ट्रेन आ जाएगी. ऐसे ही साइक्लोब्यूटेन का 90 डिग्री डेविएशन आया, 109.5 माइनस 90 तो 19.5. साइक्लोपेंटेन का 108 माइनस 101.5 0.75 डेविएशन. अब जितना ज्यादा एंगुलर स्ट्रेन होता है उतना ज्यादा कंपाउंड अनस्टेबल होगा, और जितना ज्यादा कंपाउंड अनस्टेबल होगा उतना कंपाउंड रिएक्टिव होगा. रिएक्टिव होने के कारण वो क्या करता है, एडिशन रिएक्शन देता है. किसी भी कंपाउंड से जब हम उसको रिएक्ट कराएंगे तो एडिशन रिएक्शन देगा और रिंग ओपनिंग एडिशन रिएक्शन देता है. जब भी फॉर एग्जाम्पल अगर हमको साइक्लोप्रोपेन की रिएक्शन करानी हो तो साइक्लोप्रोपेन की रिएक्शन हम जब भी कराएंगे तो उसके एंगुलर स्ट्रेन ज्यादा होने के कारण वो क्या करता है, रिंग ओपनिंग एडिशन रिएक्शन देता है. तो ये रिंग ओपन हो जाएगी और जिस कंपाउंड से हम रिएक्ट कराएंगे वो एडिशन रिएक्शन शो करते हैं. ऐसे ही साइक्लोपेंटेन का 108, 1.5 डेविएशन, 0.75 एंगुलर स्ट्रेन. साइक्लोहेक्सेन 120. अब साइक्लोहेक्सेन का जो एंगुलर स्ट्रेन है माइनस में आ रहा है, ठीक है, माइनस में आ रहा है तो कंपाउंड क्या है, ज्यादा स्टेबल है. स्टेबल होने के कारण वो रिंग ओपनिंग रिएक्शन शो नहीं करता है. दैट्स व्हाई ये बियर्स थ्योरी हायर जो साइक्लोएल्केन्स है, जो हायर मॉलिक्यूलर वेट साइक्लोएल्केन्स है उनके लिए फेल है. ओनली जो कम कार्बन एटम्स जिसमें जो स्मॉल साइक्लोएल्केन्स है उनके लिए ही बियर्स थ्योरी एप्लीकेबल है. फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे कार्बन और जो हाइड्रोजन के बीच का नॉर्मल जो बॉन्ड एंगल है वो 109.5 होता है. बट यहाँ पर साइक्लोप्रोपेन में इन दोनों बीच के कार्बन का एटम या इन दोनों के बीच का बॉन्ड एंगल हम देखेंगे तो 60 डिग्री का आएगा. चाहे आप यहाँ से मेजर करो चाहे यहाँ से, यहाँ दोनों में 60 डिग्री आएगा. इसका डेविएशन जो आएगा वो आएगा 60 डिग्री. डेविएशन कितना है, डेविएशन आ रहा है इसमें 49.5 डिग्री का. अपॉन में 2 किया तो इसकी एंगुलर स्ट्रेन यहाँ पे हमको निकल जाएगी. इन द सेम मैनर हम साइक्लोब्यूटेन का भी निकाल लेंगे. वही सारी चीजें हैं. लिमिटेशंस ऑफ बियर्स स्ट्रेन एंगल थ्योरी. बियर्स वाज नॉट एबल टू एक्सप्लेन द इफेक्ट ऑफ एंगुलर स्ट्रेन इन लार्जर रिंग सिस्टम. अगर हम सबसे ज्यादा रिएक्टिविटी की बात करें तो सबसे ज्यादा सबसे जो कम होगी साइक्लोपेंटेन की होगी, उससे ज्यादा साइक्लोब्यूटेन की, उससे ज्यादा साइक्लोप्रोपेन. क्योंकि साइक्लोप्रोपेन का क्या है, एंगुलर स्ट्रेन ज्यादा है. जिसका ज्यादा एंगुलर स्ट्रेन होगा वो कंपाउंड उतना अनस्टेबल होगा और हाईली रिएक्टिव होगा. हाईली रिएक्टिव होने के कारण वो रिंग ओपनिंग एडिशन रिएक्शन शो करता है. बट साइक्लोहेक्सेन पे जब हम आते हैं तो साइक्लोहेक्सेन का जो एंगुलर स्ट्रेन है माइनस में आ रहा है, मतलब कंपाउंड ज्यादा स्टेबल है. स्टेबिलिटी ज्यादा होने के कारण वो क्या है, कंपाउंड इतना रिएक्टिव नहीं है और रिंग ओपनिंग रिएक्शन शो नहीं करता है. इसलिए बियर्स थ्योरी साइक्लोहेक्सेन, साइक्लोओक्टेन, साइक्लोनोनेन इन सब डेरिवेटिव पे फॉलो नहीं होती. ओनली स्मॉल साइक्लोएल्केन्स डेरिवेटिव पे ही बियर्स थ्योरी अप्लाई होती है. दैट्स व्हाई अकॉर्डिंग टू द बियर्स साइक्लोपेंटेन मच स्टेबल देन साइक्लोहेक्सेन, बट प्रैक्टिकली इट इज रिवर्स. लार्जर रिंग सिस्टम आर नॉट पॉसिबल अकॉर्डिंग टू द बियर्स. दे हैव नेगेटिव स्ट्रेन क्योंकि उनकी नेगेटिव स्ट्रेन, बट दे एग्जिस्ट एंड मच स्टेबल. लार्जर रिंग सिस्टम आर नॉट प्लेनर बट रिंकल पकड़ टू एलिमिनेट रिंग सिस्टम.
जैसे हमने बताया एंगुलर स्ट्रेन नेगेटिव में आने के कारण साइक्लोहेक्सेन ज्यादा स्टेबल है और रिंग ओपनिंग रिएक्शन नहीं देता है, और जिन कंपाउंड का हायर जिन कंपाउंड साइक्लोअल्केन्स डेरिवेटिव जो लॉन्ग साइक्लोअल्केन्स डेरिवेटिव्स होते हैं साइक्लोहेप्टेन साइक्लोऑक्टेन उस साइक्लिक स्ट्रक्चर में फॉर्म ना होने के कारण पकर्ड स्ट्रक्चर फॉर्म करते हैं। पकर्ड स्ट्रक्चर फॉर्म करने के कारण उनके जो एंगुलर स्ट्रेन वो मैनेज हो जाती। एंगुलर स्ट्रेन क्यों चेंज आ रही, क्योंकि कार्बन कार्बन के बीच का डिस्टेंस बढ़ रहा है, ठीक है। पकर्ड स्ट्रक्चर में वो उस डिस्टेंस को मेंटेन कर लेते हैं तो उनके बॉन्ड एंगल में ज्यादा वेरिएशन नहीं आता है। दैट्स व्हाई बेयर्स थ्योरी की यही लिमिटेशन है कि जो लॉन्ग साइक्लोअल्केन्स है उन पे फॉलो नहीं होती है। बेयर्स थ्योरी साइक्लोहेक्सेन नेगेटिव स्ट्रेन शो करता है, दैट्स व्हाई वो रिंग ओपनिंग रिएक्शन नहीं देता है, ज्यादा स्टेबल होता है, और जो लॉन्ग साइक्लोअल्केन्स है वो पकर्ड स्ट्रक्चर फॉर्म करते हैं तो उनकी जो एंगुलर स्ट्रेन है वो एलिमिनेट हो जाती है, दैट्स व्हाई वो कंपाउंड रिंग ओपनिंग रिएक्शन शो नहीं करते और बेयर्स थ्योरी वहां पर फॉलो नहीं हुई। थैंक यू।